हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक्स पर टुडे में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपको डोर बेल बनाना बताएंगे बहुत ही कम दामों में, मात्र 30 रुपये में डोर बेल कैसे बनाई जाए वो हम बताएंगे। ये बहुत ही सिंपल सर्किट है जिसको आप अपने घर में बना के लगा सकते हैं। वैसे अगर आप डोर बेल ख़रीदते हो बाज़ार में तो 100 या 150 रुपये की मिलेगी, लेकिन आप इसमें सिर्फ मात्र दो सामान, एक बैटरी, एक ये 9 वोल्ट की बैटरी है ये, और एक ये 9 वोल्ट का बज़र है। इन दोनों को आप लेके एक डोर बेल बना सकते हैं। इसको कैसे बनाना है मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, ये 9 वोल्ट की बैटरी ले लेंगे। ये कैप मिलती है 5 रुपये की, और ये 15 रुपये की बैटरी मिलती है। ये आप ले लीजिए, इसमें यहाँ पे ऐसे लगा दीजिए। ये लगा दीजिए। इसके बाद इसमें ये एक ब्लैक टर्मिनल है, ये पॉजिटिव है, और ये ब्लैक वाला नेगेटिव है। इसमें भी बज़र में ये भी 15 रुपये का आपको मिल जाएगा। ये भी इसमें एक ये 9 वोल्ट का बज़र है, इसमें ये रेड वायर पॉजिटिव है और ये ब्लैक वायर नेगेटिव है। फ्रेंड्स, इसमें क्या करेंगे, पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव टर्मिनल से, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से ट्विस्ट कर देना है, और जो भी जॉइंट्स हैं फ्रेंड्स, कोई भी तार ओपन ना रहे, और उसमें क्या नाम, उसमें टेप लगा देंगे। फ्रेंड्स, अब ये मेरा सर्किट तैयार हो गया। अगर हम इन दोनों तारों के बीच में स्विच लगा दें तो ये देखिए बजने लगेगा। ये मेरा डोरबेल बन गई है और ये काम करने लगेगी। फ्रेंड्स, इसमें चूँकि डोरबेल का स्विच बाहर होता है, घर के बाहर होता है, और डोरबेल घर के अंदर लगी होती है। इसमें एक तार, हम इस तरह से तार ले लेंगे, कोई भी वायर, 2 वायर वाला डोरी ले लेंगे और उसको कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें एक तार को इस ब्लैक वायर पर कनेक्ट कर देंगे इस तरह से, और दूसरे ये दोनों रेड वायर दोनों के कॉमन है, और दूसरे ब्लैक वायर को एक दूसरे इस तार से जोड़ लेंगे। ये फ्रेंड्स इस तरह से जोड़ देते हैं, और इसमें जो भी ओपन जॉइंट्स है उसमें आप टेप लगा देंगे, कनेक्ट कर देंगे। फ्रेंड्स, ये मेरा ये स्विच है, बेल स्विच है। इसको आप इस सरमाइका बोर्ड में यूँ लगा देंगे, इस तरह से लगा देंगे। फ्रेंड्स, यूँ लगा देंगे। ये स्विच आप यूँ ऐसे जैसे कि आपके घर में लगा रहता है, और इसमें ये देखिए ये मेरा नट है, इसमें यहाँ से इंसर्ट कर देंगे, इस तरह से नट को इंसर्ट कर देंगे, और ये इसका बोल्ट है, इसको यहाँ पर लगा के इस तरह से कस देंगे। फ्रेंड्स, ये दूसरा वाला भी इस तरह से कस दीजिए। आप यहाँ पे लगा दिया है, और ये कर दीजिए इस तरह से। फ्रेंड्स, ये देखिए इस डोरबेल को, फ्रेंड्स ये डोरबेल को किसी एक प्लास्टिक बॉक्स में पैक कर दीजिएगा आप, और पैक करके, और फ्रेंड्स यहाँ पैक कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, ये बैटरी का पॉजिटिव, ये बज़र के पॉजिटिव जुड़ा हुआ है, और दोनों को जोड़ दिया है। ये दोनों ब्लैक वायरों के बीच में एक एक्सटेंशन तार लगा दिया है। इसको एक प्लास्टिक बॉक्स में पैक करके आप घर के अंदर लगा दीजिएगा, और ये वायर का दूसरा एंड ये है। इन दोनों एंड को इस स्विच पे लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये ध्यान दीजिएगा, ये 9 वोल्ट की बैटरी है, इसमें कोई भी एसी वायर नहीं है। इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, और ये 9 वोल्ट की आपकी बैटरी है, जो कि आपके 9 वोल्ट की, उससे 9 वोल्ट की बैटरी से चलेगी। आपका बज़र लगा हुआ है। ये फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने कर दिया, इस तरह से कस दिया मैंने। ये इसको ऐसे ये स्क्रू ड्राइवर्स कस देंगे, और इसको घर के बाहर जहाँ से डोरबेल बजानी, जो बॉक्स को लगा देंगे। और ये मेरा सर्किट, जो ये सर्किट है, ये मेरे घर के अंदर किसी बॉक्स में पैक करके आप लगा देंगे। अब फ्रेंड्स देखिए, मैं इसको ऑन करता हूँ। ये देखिए ऑन हो गई। ये देखिए डोरबेल काम कर रही है। जब भी आप प्रेस करेंगे ये बजेगी। ये देखिए, ये मात्र 30 रुपये में ये आपकी डोरबेल तैयार हो गई।